तो ये देखो उनका दोस्त आ गया है जो उनके साथ काफ़ी दिन भर खेलता है। ये देखो भानु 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 मिट्टू कहाँ है, मिट्टू कहाँ है। ये देखो वहाँ पे बैठे हैं, खुश हो रहा है उनको देख के। ये उसके खेलने वाले हैं, ये इसके दोस्त हैं अच्छे, ये इनके साथ ही लगे रहता है खेलने में। ये देखो कैसे देख रहा हूँ। ये देखो भानु के दोस्त का है, क्या है भानु दोस्त का है। ये देखो देख रहा हूँ, ये है उसका सबसे अच्छा दोस्त। ये देखो भानु का दोस्त चले गया भानु के पास। ये भानु का दोस्त है, देखो भानु के कान में कर रहा, कुरुचि कर रहा है। देखो भानु उसको पकड़ने की सोच रहा है। ये क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, ये कर रहा है। वो भानु भी बोलेगा। ये वहाँ बैठा है, भानु फोन पे देख रहा है कि क्या जो कर रहा है। ये भानु का दोस्त, ये देखो भानु का दोस्त, देखो दोस्त, देखो भानु कह रहा मेरे को भी दिखाओ फोन पे। पकड़ दे, हाँ कर दे।